ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਨਮਸਕਾਰ ਮੈਂ ਅਮਿਤ ਛੋਟੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਪਠਾਨਕੋਟ ਤੋਂ 13 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹੈ ਚਟਪਟ ਬਣੀ ਚਟਪਟ ਬਣੀ ਇੱਕ ਉਹ ਥਾਨ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਮਾਨਤਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਗੰਤਕਥਾ ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੰਦਿਰ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 1 35 ਏਕੜ ਦੇ ਕਰੀਬ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਸੀਂ ਲਵਾਂਗੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਮਹੰਤ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਵੀ ਇਸ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕੀ ਹੈ हाँ जी असी गल करे महंत योगी शंकर जी ने महंत जी इस जरा स्थान है इसकी की हिस्ट्री है आज आप हमारे साथ आ जाए इतिहास पूछने के लिए वेलकम थोड़ा तो स्वागत है तो और ये सिद्ध बाबा चड़पा नाथ जी गुरु गोरख के एक शिष्य हैं जो चौरासी सिद्धों में से इनका नाम दर्ज है तो सिद्ध बाबा चटपनाथ जी जो मणि की यात्रा जो चल रही है उसका भी विधान रहा है इस जगह का संबंध उस मणि यात्रा के साथ भी जुड़ा हुआ है क्योंकि जो मणि की खोज की थी आज भी फरमाना इसका सड़ी जाती है उनकी बाबा जी के चंबे से चंबा भी धुना चलता है बाबा का राजा विरासत जो बाबाई के उनके कुल गुरु हुए है हैं राजा के उनके दयात्म गुरु हुए है हैं राजा साहल देव ब्रह्मन उनको आशीर्वाद दिया उनका राजवंश चला आगे और राजकुल चला वहीं से बाबा जी भ्रमण करते हुए इस क्षेत्र में पहुंचे जहाँ खेती बाड़ी मैदान थे बिल्कुल बिल्कुल लोग खेती धान की फसल गेहूं की फसल होती थी यहाँ मैदान थे चरान थी जैसे पशु चढ़ते हैं ऐसे बाबा जी देखते हो यहाँ धूना लगा के बैठ के आपको धूने के दर्शन कराते हैं जो अखंड चौबीस घंटे जो धूना चलता रहता है ये स्थान का इतिहास लगभग सोलह सतारह सौ वर्ष पुराना इतिहास है और इस इतिहास का बड़ा ही मिर्च सुनने को मिलता है गुरु पीर जो बताते आ रहे हैं हमें अभी आपके सामने वही दसेंगे तो सिद्ध बाबा चटपन नाथ जी धुना लगाए बैठ के जो जिम्मेदार लोग थे बाबा के पास आए बाबा को देखा ये बाबा कोई संत धूना लगाए बैठ गया है नाश्ते लोग थे जो गुरु पीर संतों को नहीं मानने वाले थे और बाबा को कहने लगे बाबा जी ये अपना धुना उठाओ अपना तो यहाँ से चले जाओ तो बाबा एक अखंड समाधि मुद्रा हाँ। में लीन थे और बाबा को ध्यान नहीं था बाहर क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा इतना ध्यान में बैठे हुए जब वो पांच सात दिन बीत जाने के बाद फिर दोबारा उन लोगों ने कहा तो बाबा जी नहीं उठे उनकी आवाज का कोई उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ा तो फिर कहने लगे भी बाबा ये पखंड कर रहे हैं आंखें आंखें बंद करके बैठ गया है ठीक है आंखें बंद करके बैठ गया तो बाबा जी के ऊपर उन्होंने बैल समेत सुहागा चढ़ा दिया ऊपर जो खेत जो पदरी का था जमीन पदरी का था सुहागा गुजरने के बाद बाबा का जरा समाधि या टूटी उनकी और आंखें खोली उन्होंने बाबा जी ने कहा कि मेरे को परेशान मत करो मैं कह रहा बैठा रहूंगा मेरे को थोड़ी जगह दे दो आप अब थोड़े खेत हम भाई खेती बाड़ी करो तो बाबा जी को कहने लगे आप बाबा जी रातों रात जहाँ से चले जाओ इसी संध्या का टाइम था जो इस टाइम कह के चले गए आप रातों रात जहाँ से चले जाओ नहीं तो आपको यहाँ से धक्के देके बाहर निकालेंगे तो बाबा जी ने सोचा उनको ज्ञान देना बहुत जरूरी है क्योंकि तो जब जब धर्म की हानि होती है उनको किसी न किसी रूप में आने पाता है तो ये अज्ञानी मूर्ख लोग को ज्ञान देने के लिए साधु संत जुगों जुगों से प्रयास रहा है तो ये इसी प्रयास के कारण इनको बाबा जी शायद इसी मार्ग से यहाँ आए तो इनको समझाना चाहिए तो साधु संतों का यादर मान सम्मान नहीं करते उनकी पाठ पूजा नहीं करते हैं तो बाबा ने उनको समझाया बहुत समझाने के बाद भी फिर भी उनको बाबा जी को चैलेंज धमकी कर दे के चले गए तो बाबा जी ने सोचा इनको ऐसे नहीं जाएंगे ऐसे चले ही गए जो लोग मुल्क आने वाली पीढ़ी इनकी वो भी उनका भी नुकसान होगा तो ये समझ समझते नहीं किसी की बात तो बाबा ने अपनी योग माया से रात 12 बजे लेके 4 बजे तक हिमाचल से वन इकट्ठा करना शुरू किया वृक्ष पेड़ पौधे अस्सी अस्सी नब्बे फुट के जब जंगल पेड़ लगे हुए हैं ये सभी कई पांच के दर आदमी भी आम के दर लगे हैं वो बाबा जी संत रहते उन्होंने ये आम के पेड़ लगाए हैं बाकी सब जो प्रकृति से ही जो आ रातों रात जो आया है तो कई तरह के पेड़ पौधे जहाँ आना शुरू हो गए ਉਹ ਜੰਗਲੀ ਜਾਨਵਰ ਦਵਾਈ ਜੜੀ ਬੂਟੀਆਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੇਲਾਂ ਖਸਬੂਦਾਰ ਕਈ ਰਾਤ ਖਸਬੂ ਆਤੀ ਯਹਾਂ ਲੱਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਜਦ ਸਵੇਰ 4 ਵਜੇ ਪ੍ਰਾਤਾ 4 ਵਜੇ ਜਦ ਉਹ ਲੋਕੋ ਨੇ ਜਦ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਲਗੇ ਤੇ ਬ੍ਰਿਕਸ਼ੂਟ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਥੇ ਅਸੀਂ ਖੜਵੜੀ ਮੱਚ ਗਈ ਦਵਾਈ ਰੋੜਾ ਪੜ ਗਿਆ ਲੋਕੋ ਦੇਖ ਦੂਰ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਆਂਦੀ ਨਹੀਂ ਤੂਫਾਨ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਬਤਨੇ ਬੋੜੇ ਉੜ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਯਹਾਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਥੇ तो फिर बाबा जी को अपनी उन्होंने माया बंद कर दी उसी टाइम सुबह चार बजे तक ये काम चलता रहा तो लगभग तीस पैंतीस एकड़ भूमि पर जहाँ जंगल फैला गया है तो इसका कुछ हिस्सा जब सुबह प्राप्त होने के कारण कुछ हिस्सा इस समय से दस किलोमीटर दूरी पे गांव पड़ता है झड़ोली गांव कुछ हिस्सा वहाँ इसका रुक गया होशियारपुर में धारीवाल में जो धारीवाल गाँव है शहर धारीवाल और उसमें भी ये कुछ हिसान का रुका है उसका प्रदेशी रुख बोलते हैं उधर के जो लोग हैं प्रदेशी रुख वो भी उड़ते आ रहा था वन तो वही वही रुक गए थे तो, तो हाँ, तो हाँ, <laughs> तो तो चंबा हो गया और कहीं हमारे ना कोई परिवार में कोई हानि हो जाए जहाँ गाँव में ना हानि हो जाए तो बाबा के पास हो गए आए हो कोई रास्ता नहीं था जहाँ आने के लिए फिर जुगते जागते बाबा के धुने पर आए तो बाबा भाई ने उनको दर्शन ही दिए अलोप गुप्त हो गए और ਲੋਭੇ ਹੋਣੇ ਕੇ ਕਾਰਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੇ ਫਿਰ ਮਨਤਾ ਤਰਲੇ ਕੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਮੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਓ ਤੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਨੇ دیے ਆਕਾਸ਼ ਪਾਨੀ ਰਸਤੇ ਬਤਾ ਦਿਆ ਭਈ ਜਹਾਂ ਜੰਗਲ ਕੀ ਲੱਕੜ ਕੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੇਣਾ ਜਹਾਂ ਦਾਤਨ ਦਾ ਘਰ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਅਗਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓਗੇ ਆਪਕਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ आज भी इसका ये फरमाना अगर कोई यहाँ से कोई लकड़ जंगली लेके जाता है घर में बालता है चूल्हे में लेता है उनके घर में कोई ना कोई कृति आना शुरू हो जाती है नुकसान होना शुरू हो जाता है और ये जंगल वरदान दे दिया ये जंगल सदा हरा भरा रहेगा और साथ साथ ये भी कह दिया है जहाँ की शमशान भूमि में ये लकड़ आपके पड़ सकती है कोई मुर्दा आदमी गुजर जर जाता है उसे मुर्दे के ऊपर लकड़ जलाने के लिए पाई जा सकती है जो धूना बाबाई का चलता अखंड उसी दिन का जो बाबा जी ने अपने हाथ से लगाया था उसी दिन का खंड रात दिन चौबीस घंटे चलता है उसकी मानता यह है कि धूने की कभी कोयला नहीं बनता जिसकी बहुत ही बनती है और जब एक बात तो बाबा जी का जब सुहागा गुजर गया था ऊपर से और कुछ दिनों बाद जमीन से जल निकलना शुरू हो गया था तो उनके कारण ये तीन कुंड बने हुए ये कुंड बना है माइयों के लिए जहाँ किसी के संतान प्राप्त नहीं होती है जहाँ खाई खोरा फिंसी रहती है स्किन प्रॉब्लम कोई भी होती है जहाँ आते स्नान करते हैं और ठीक होते हैं बाबा की कृपा आशीर्वाद से तो धुने की ही देते हैं उसको स्किन पर लगाने के लिए राजी भाई होते हैं ऐसे ऐसे जहाँ बाबा के कर्तव्य देखे हैं सरसों तली भी ऊपर सरसों जमाने का खेल देखा है जिसके डॉक्टरों ने बोल दिया जहाँ तक कि भी संतान नहीं होगी पंद्रह पंद्रह साल के बाद भी जहाँ बाबा के दरबार में आई हैं माइया बहने और उनके घर में संतान उत्पन्नी हुई है एक जो कुंड जे बना था एक कुंड सेंटर में आपको तो दर्शन कराते हैं कुंड सेंटर में बना एक उसके आगे बना जब वो मनोकामना पूरी हो जाती है तो वहां कुंडो में स्नान कर लीजिए संगत आती है जहाँ तो ये बाबा का जो हरा भरा वन है ये लगभग तीस पैंतीस एकड़ भूमि जंगल फैला हुआ है तो सदा इसको प्रदान दीजिए सदा हरा रहेगा ये ऐसी यह मानता है तो ये मंदिर शिवालय मंदिर बनाया जो मंत्र जो कालीनाथ जी ने तो ये कम से कम ये भी कोई पुराना मंदिर है तो जहाँ आते दूर दराज से लोग यहाँ आते हैं कई प्रांत से आते हैं जैसे हिमाचल जे एंड के हरियाणा दिल्ली से बम्बे से कई तक जहाँ लोग आते हैं बाबा मनोकामना पूरी करते हैं ये ये कुंड है ये यह यह यहाँ बना ये यह भी नेचुरली जो जल चलता रहता है रात दिन हर वेले बाबा की कृपा से जल बढ़ता रहता है कभी कम होता रहता है अपने नेचुरली जल चलता रहता है अपने आप ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਚੋਸ ਦੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਤੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਕੁੰਡ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਕੁੰਡ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੁੰਡੇ ਕਿ ਆਗੇ ਹੈ ਇਸਕੇ ਕੁੰਡੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਸੀ ਕਿ ਉਹ 1700 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਧੂਨੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲਦੀ ਆ ਜੀ ਉਹ ਧੂਨਾ ਬਾਬਾ ਦਾ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਾਲੇ ਵੀ ਆ ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਾਲੇ ਹੋਏ ਨਾ ਦਰਬੇਸ ਜਹਾਂ ਹਾਰ ਵੀ ਹਾਂ ਜਹਾਂ ਵੀ ਦਰਬਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੇ ਦਰਬੇਸ ਵਾਲਾ ਜਗਾ ਮਿਲेंगे ਗਾਏ ਹੋਗੀ ਪਸ਼ੂ ਹੋਗੇ ਜੇ ਜੇ ਜਾਨਵਰ ਆਪਣੇ ਹੋਗੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਚ इधर सेवाए जो हुए भी पच्चीस वर्ष हो गए सेवा जो कर दो हज़ार अठारह में संत समाज ने जब हमारे गुरु समाधि ले गए थे दृढ़ से हो गए थे तो संत समाज परंपरा अनुसार गति में विराजमान किया जाता है जय धुणिया जय बाबा के धुणिया अखंड रात दिन चौबीस घंटे ऐसी चलती रहती है जब लकड़ इसकी ख़त्म हो जाती है इसकी नई लकड़ लगाते हैं जंगल से ठीक है तो ये इसकी लकड़ी की खासियत ये है इसका कभी कोयला नहीं बनता है इसकी राख बनती है जो भक्तों को जो दी जाती है भूभती के रूप में ऐसे जो राख बनती है इसका कभी कोला नहीं बनता है ठीक है ये जितने संत महात्मा जहाँ रहे हैं समाधि ली है उनके ये सभी लगे हुए हैं सभी श्री लगे हुए हैं तो इधर सब समाधि लगी हैं ये जितने बड़े मंत्र जहाँ संत रहे हैं ये बाबा के चरण पाद का ये सब मंतों की समाधि रही है जितने महंत यहाँ रहे हैं उनकी समाधि भी है इधर सब प्राचीन समाधि लगी हुई है सब चेतन समाधि हैं खंड समाधि हैं माइयों के लिए बना रखे है सरोवर बना रखे है स्नान लिए एक गुप्त गंगा चलती है जंगल से आती है या, या, हाँ जी हाँ जी हाँ जी ये, ये रात दिन जो चलती रहती है तो जब बरसात का समय होता है फिर इसमें को फालतू पानी आस पास बीच में आ जाता है लेकिन नेचुरली पानी ये जंगल से आता है गुप्त किसी को नहीं पता कहाँ से गुप्त गंगा के नाम पर जानी जाती है नोमनी के नाम पर जानी जाती है जे, जे, जे को स्नान करने के घर बनाया रखा है जय घर ये पूजा पाठ जहाँ करते हैं बैठ के ये अंदर से जंगल से आती गुजरती है हाँ किसी टाइम जो चार फुट फुहारा निकला था अभी चार फुट की निकली फुहरा जमीन जिम, से जो चलते हैं सुंग थोड़े सा चलते हैं उसी से ये गंगा आगे जाके वहाँ विशाल खेतों में चले जाती है आगे खे खेतों में लग, चलती रहती है ठीक है और यहाँ एक परंपरा जी जो इतिहास है बाबा के खास मेला लगता है महाशिवरात्रि का दो तीन दिवसीय मेला लगता है अनेक प्रांत से जहाँ लोग दर्शन भोले बाबा का दर्शन करने आते हैं सिद्ध बाबा चटपना धुनी के दर्शन करते हैं और पाठ पूजा करते हैं दूसरा दीपावली और बैसाखी का जन्माष्टमी ये सारे त्यौहार बड़े विधि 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 मनाए जाते हैं और अभी इस टाइम दो से अखंड जो लंगर चल रहा है चौबीस घंटे लंगर का जो यात्री दूर दराज से आते हैं या लंगर प्रसाद पा सकते हैं सुबह चाय प्रसाद पा जाते हैं ब्रेड खाते हैं रस खाते हैं और लंगर प्रसाद नौ बजे से लेके रात्रि नौ बजे तक भी लंगर चलता रहता है और आए गए साधु संतों के लिए बहुत संत निवास बना रखा है अतिथि देव भविष्य भैया और दूर दराज से कोई परिवार आता है रात यहाँ रुकने के लिए और रुक सकता है ऐसी परंपरा बना रखी है ਵੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਇਵਿਟ ਸਿਨਸੀਡੈਂਟ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੋਵੇ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੱਕੜ ਵਰਤੀ ਹੈ ਹਾਂ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜੀ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਜਹਾਂ ਪਾਸ ਨਹਿਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੂਰ ਤੱਕ ਜੰਗਲ ਫੈਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿਸੀ ਗੁੱਜਰ ਨੇ ਬਾਂਸ ਕੱਢ ਲਈ ਉਸਨੇ ਬਾਂਸ ਕੁਪੂ ਵਿੱਚ ਡਾਲਦੀ ਹੈ ਉਸਨੇ ਬੈਸ ਰੰਗ ਬਣਨ ਲਈਏ ਕੁਪੂ ਵਿੱਚ ਡਾਲਦੀ ਹੈ ਜੇ ਪਤਖਸ਼ ਫਰਮਾਨਾ ਹੋ ਉਸਕੋ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਮੇ ਉਸਕੋ ਕੁਪੂ ਆਗ ਲੱਗੀ ਥੀ किसी कारण लगी आग लेकिन आग लगी कुप जल के राख हो गया था बिल्कुल खत्म खत्म हो गया था और बहुत ऐसे भी में यहां जिसका खेत साल लगता है जिसका खेत साल लगता है उसमें इतने मोटे डाले काट के लकड़ के बीच जंगल में फेंक दिए थे तो खेत को डाले जाते थे मना बावजूद मना करने के बावजूद तो उसने नहीं मना किया नहीं रुका उसको भी उसका प्रमाण मिल गया था उसको और इधर इधर गुजर था कि ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੱਤਾ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਔਰ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਰ ਅਗ ਲਗਾਦੀ ਇਸਨੇ ਆ ਲਗਾ ਦਿਓ ਜੰਗਲ ਕੋ ਆਗ ਪੰਨੇ ਲਗੀ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇੰਨੀ ਪਵਿੱਤਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਪੱਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵਰਤ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਬਿਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਤੋਂ ਆਪ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲਓਗੇ ਫਿਰ ਉਹ ਸਾਧ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਉਸ ਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਉਸ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਹੱਥੇ ਤੋੜ ਕੇ ਦੇਗਾ ਉਸ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਹੋਏ ਇਹ ਹੋਗਾ ਤੇ ਇਹ ਯਾਹ ਫਲ ਪੇੜ ਪੋਦੇ ਬ੍ਰਿਕਸ ਹੈ ਵਿੱਚ ਮੇ ਜੰਗਲੀ ਫਲ ਹੋ ਹੈ ਇਹ ਸ ਚਮਗਦਰ ਕੀ ਪ੍ਰਜਾਤੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਇਧਰ ਹਮ ਚਮਗਦਰ ਇਹ ਸੁਣਨੇ ਅਤਾ ਗੁਰੂ ਸੰਤੋਨ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਵੀ ਜੋ ਜੋ ਲੋਕ ਜੀਮੀ ਦਾ ਲੋਕ ਤੇ ਬਾਬਾ ਪਸੰਦ ਕੀਆਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਹਮੇ ਹਮ ਸਦਾ ਸਿਵਾ ਦੇ ਜੀਏ ਕਿ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਹੀ ਰਹੇ ਆਪਕੇ ਹਜੂਰੀ ਮੇ ਰਹੇ ਆਪਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਤੇ ਰਹੇ ਤੋ ਬਾਬਾ ਇਹਨ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਰ ਸੇ ਉਲਟ ਲਗਾ ਦਿਆਤਾ पेड़ सा उल्टे लगे रहते हैं वो तापमान जैसे बाहर 50 डिग्री तापमान होगा अंदर आप कर जाएंगे तो प्रकृति के तापमान क्या है इसका 30 ताप रह जाता डिग्री तापमान जी ठंडा रहेगा कहीं भी इस ए सी नजर नहीं आएंगे जहाँ लगे हुए जानवर तो भी जानवर तो खतरनाक जानवर नहीं ज़्यादा इसमें जैसे छोटे मोटे जानवर है लूमड़ी है कोई स्या है ਆ ਸਾਪ ਐਸਰ ਸਾਹ ਆ ਰਾਤ ਕੋ ਨਿਕਲਦੇ ਹੂਏ ਨੇ ਨੀਲ ਗਾਇ ਹੈ ਹਾਂ ਉਹ ਨੀਲ ਗਾਇ ਵੀ ਦੇਖੇ ਪਾਣੇ ਕੋ ਦੇਲਤੀ ਆ ਚੀਤਾ ਬਾਗ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਸੀ ਜਦ ਜਾਨਵਰ ਜਦ ਜੰਗਲ ਆਇਆ ਥਾ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਬਾਲੂ ਚੀਤਾ ਸ਼ੇਰ ਵਗੈਰੇ ਜਾਨਵਰ ਜਹਾਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਮੋਰ ਹੈ ਮੋਰ ਵੀ ਬਲਤੇ ਹਾਂ ਦੇਖਣੇ ਕੋ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਵਸੇ ਦੇ ਜਲ ਖਤਰਨਾ ਜਾਨਵਰ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੇ ਇਥੇ इस चीज का एक चीज और भी है इस जो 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 पेड़ पेड़ लगे हुए हैं बाबा जी ने है अपनी माँ से ये सिर्फ इसी क्षेत्र में पाए पंजाब में किसी क्षेत्र में नहीं पाए जाएंगे ऐसे पेड़ और ना, ना ही इसका आवाज वातावरण के साथ अनुकूल नहीं रहता है आज भी प्रकृति ने जो पेड़ लगाए हैं जो का पेड़ है इसी आज भी इसी का है उसका बदना फुलना नहीं हुआ जो स्थापित हुए जैसे डीगे लगे हैं टेढ़े लगे हैं वैसे टेढ़े आज भी टेढ़े हैं उसी टाइम के टेढ़े हैं ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਨੂੰ ਕਾਹੀ ਦਿੱਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਆਣਾ ਕਬੀ ਜੀ ਜੀ ਆਪ ਬਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਾਈਏਗਾ ਚਾਹ ਪੀਏਗਾ ਬਾਬਾ ਚੜ੍ਹਪਨਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਬਾ ਦਿੱਤਾ ਰਹੇ ਆ ਆਪਣੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੈਨਲ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਆਪਣੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਬਾਬਾ ਦੇ ਪੂਰੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸਸਾਰਾ ਕਪੜਾ ਧਰਮ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਜੈ ਬਾਬਾ ਚੜ੍ਹਪਨਾਈ ਕੀ ਜੈ ਭੋਲਨਾ ਇਹ ਸਨ ਮਹੰਤ yoginath ji ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸਿਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ